So as of now, as you can see, I have a black paint जो कि मैंने लोकल कार पेंट वर्कशॉप से बनवाया था, ग्लास ब्लैक. द रीज़न इज़ माई बेयर 650 हैड सम दीज काइंड ऑफ चिप्स. यूजुअली ये होते कैसे हैं, जब आप राइड करते हैं और साइड से कोई व्हीकल निकले और उसका पत्थर उड़ के आपकी गाड़ी पे लगे, देन ओनली दीज काइंड ऑफ चिप आउट्स हैपन ऑन द पेंट्स. यू कैन सी यहाँ भी है, यहाँ का मैंने भर दिया, छोटा दिख रहा होगा. सो ऐसे चिप मार्क्स बहुत गंदे लगते हैं यूजुअली तब जब आपकी बाइक न्यू हो. सो इट्स गुड टू फिल देम आउट. और दूसरी बात है कि थोड़ा ढक जाता है, जंग भी नहीं लगता. द केयर इज़ द की फॉर योर बाइक्स.